सैमसंग A12 का ये डिस्प्ले कनेक्टर टूटा हुआ है। अभी हम चेंज करेंगे इसे। मैंने कनेक्टर निकाल रखा हूँ। अब कोई स्क्रैप मदरबोर्ड से कनेक्टर निकाल के लगाऊंगा इसमें। मैंने बोर्ड क्लीन कर लिया हूँ और अब मैं कनेक्टर अप्लाई करूँगा इस पर। कनेक्टर लगाने के लिए जो इसका एलिमेंट होता है, जो भी पॉइंट है, उससे बना जुड़ा एकदम बिल्कुल परफेक्ट उठा के हिट करना है मुझे। हिट में 300-320 कर दूँगा। खैर अपने मुताबिक दें ताकि ना पूरे ना परेशान हो, ना कनेक्टर का प्लास्टिक जले। बराबर में होना चाहिए चारों बगल। हल्का सा इस पर पेस्ट लगा देना है, जो मैं ऐसे में यूज करता हूँ। जो भी पॉइंट ना पकड़ा वो पकड़ लेगा ढंग से। भैया जी भैया, इसमें मैं जो ऐसे में यूज करता हूँ पेस्ट यही लगाऊंगा। थोड़ा सा चारों बगल से मेरा कनेक्टर लग चुका है। अब हम डिस्प्ले लगा के एक बार चेक करूंगा मेरा काम बिल्कुल सही हुआ या नहीं हुआ। कनेक्टर मेरा लग चुका है ढंग से। अब मैं पूरा कैमरा वैमरा लगा के फिट करके चेक कर लेता हूँ मेरा डिस्प्ले वर्क कर रहा है सही तरीका से नहीं। लगाने के बाद पता लगेगा। आ गया है। फोन भी चालू करके देख लेता हूँ सारा कुछ वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा, क्योंकि इसमें रिंगर, माइक, चार्जिंग सब एक ही डिस्प्ले से ही कनेक्ट है। और जब मेरा कनेक्टर सही लगा रहेगा तो तभी ये सारे चीज़ अच्छी तरीक़ा से वर्क करेगा। तो मेरा टच भी ठीक से वर्क कर रहा है। पासवर्ड मालूम नहीं है, नहीं तो माइक, रिंगर भी चेक कर लेते। उम्मीद है कि वो भी चल ही जाएगा।